अल्ले छानवी क्या कर रही हो? मिट्टी खेल रही हो? हाँ। मिट्टी क्यों खेल रही हो? मेरे पास खिलौने ही हैं। अरे आपके पास खिलौने नहीं हैं? नहीं। मैं दूं खिलौने? हाँ। तो ये पानी, गंदा पानी से खेल रही हो, उसको मत खेलो ना। खिलौने दे दूंगा मैं। ठीक है, ओके। हम आपको गाड़ी दें हाँ। तो आप खुश रहोगे? हाँ। गाड़ी से खेलोगे ना? हाँ। गंदे चीजों से नहीं खेलोगे ना फिर? नहीं। अच्छा ठीक है। ये लो तुम्हारे लिए साइकिल। देखो, साइकिल अच्छी है। हाँ, मैं तो इससे स्कूल जाऊंगी। इससे स्कूल जाओगी? हाँ। अच्छा, बस और चाहिए? हाँ। और क्या चाहिए? ये लो, ये चाहिए। ये ट्रैक्टर है। मेरे ट्रैक्टर से मैं खुदाई करूंगी। खेत में। हाँ। अच्छा, और ये ये जेसीबी है। जेसीबी है ना? हाँ। इससे क्या करोगी? मिट्टी खोदोगी, ट्रैक्टर से ले आओगी। हाँ। और ये ये एक ट्रैक्टर और ले लो। ट्रॉली ट्रैक्टर है ना? हाँ। पसंद आया आपको? हाँ, और लोगी? ये हाँ, क्या है? ये बड़ा वाला ट्रैक्टर। बड़ा वाला ट्रक है। हाँ। डंपर ट्रक है ना? डंपर ट्रक मुझे बहुत अच्छा लगता है। हाँ। अच्छा, और ये लो, बड़ा सा थार। हाँ, मुझे तो ये भी अच्छा लगता है। इससे घूमने जाओगी ना? हाँ, मैं तो इससे घूमने जाऊंगी खेत से। खेत में जाओगी घूमने इसको लेके? हाँ। ओ वाओ। ये लो, जंगल गाड़ी। इसमें शेर है। मैं तो शेर को पकड़ूंगी इससे। शेर को पकड़ के लाओगी? हाँ। ओहो, ये लो, आ गई ट्रेन। मैं तो ट्रेन में बैठूंगी। हाँ। अरे ये लो, आ गई ट्रक। मैं से घूमने जाऊंगी। ट्रक से घूमने जाओगी? हाँ। अच्छा, अरे ये क्या है? ये ई रिक्शा। ये ई रिक्शा है। ई रिक्शा मुझे बहुत पसंद है। ई रिक्शा आपको बहुत पसंद है? ये पॉल्यूशन नहीं करती ना? नहीं तो। और ये लो, बैलगाड़ी। बैलगाड़ी तो मुझे भी अच्छा इससे खेतों में घूमेंगे, हाँ। है ना? मैं बैलगाड़ी को चलाऊंगी और गाय चलेगी खुद। और चीज भी चाहिए मुझे। और भी चीज चाहिए? हाँ। ये लो, एक और ट्रैक्टर। ट्रैक्टर। अब इतने सारे खिलौने हो गए ना आपके पास? हाँ। अब नहीं चाहिए ना? अब इतने से काम हो जाएगा ना? अब जब चाहिए तो मिट्टी मत खेलना, है ना? खाली गंदे पानी में मत खेलना, है ना? हाँ। अब खिलौने से खेलना, है ना? अब इतने सारे खिलौने हो गए, है ना? तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करो। बाय बाय।